गुड मॉर्निंग एवरीवन। बच्चों आज हम आपको सिखाते हैं फोनिक साउंड ऑफ यू, यानी कि यू अब इसकी साउंड सिखा रहे हैं आज हम आपको। तो सबसे पहले आपका आता है बच्चों यूजी। यूजी में अगर हम डी ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा डी यूजी डग। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यूजी में अगर हम एच ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा एच यूजी हग। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यूजी में अगर हम जे ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है हमारा जे यूजी जग। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यूजी में अगर हम एम ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है हमारा एम यूजी मग। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यूजी में अगर हम आर ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है हमारा आर यूजी रग। ऐसे बच्चों नेक्स्ट यूजी आता है, नेक्स्ट यूजी में अगर हम पी एल ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है हमारा पी एल यू जी प्लग। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है हमारा यू एन अन। अगर यू एन में अगर हम बी ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है हमारा बी यू एन बन। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है हमारा, नेक्स्ट यू एन में अगर हम एफ ऐड कर देते हैं बच्चों तो क्या बनता है हमारा एफ यू एन फन। ऐसे बच्चों नेक्स्ट यू एन आता है, नेक्स्ट यू एन में अगर हम जी ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा जी यू एन गन। ऐसे बच्चों नेक्स्ट यू एन आता है, नेक्स्ट यू एन में अगर हम एन ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा एन यू एन नन। ऐसे बच्चों नेक्स्ट यू एन आता है, नेक्स्ट यू एन में अगर हम आर ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा आर यू एन रन। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यू एन में अगर हम एस ऐड कर देते हैं तो बच्चों क्या बनता है हमारा एस यू एन सन। तो चलिए बच्चों अब हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। तो बच्चों अब आपका आता है नेक्स्ट पेज, नेक्स्ट पेज पर आपका यू सी के। तो बच्चों यू सी के में अगर हम सी एच ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा सी एच यू सी के चक। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यू सी के में अगर हम सी एल ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा सी एल यू सी के क्लग। ऐसे बच्चों नेक्स्ट यू सी के आता है, अगर हम इसमें डी ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है ये हमारा डी यू सी के डक। ऐसे बच्चों नेक्स्ट यू सी के आता है, नेक्स्ट यू सी के में अगर हम एल ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा एल यू सी के लक। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यू सी के में अगर हम पी एल ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा पी एल यू सी के प्लग। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यू सी के में अगर हम टी आर ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है ये हमारा टी आर यू सी के ट्रक। अब बच्चों नेक्स्ट आता है आपका, नेक्स्ट है यू एम पी। और बच्चों यू एम पी में अगर हम सी एल ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा सी एल यू एम पी क्लम। नेक्स्ट यू एम पी में अगर हम डी ऐड कर देते हैं बच्चों तो क्या बनता है ये हमारा डी यू एम पी डम्प। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यू एम पी में बच्चों अगर हम एच ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा एच यू एम पी हम्प। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यू एम पी में अगर हम जे ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है ये हमारा जे यू एम पी जंप। ऐसे बच्चों नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट यू एम पी में अगर हम एल ऐड कर देते तो बच्चों क्या बनता है हमारा एल यू एम पी लम्प। ऐसे बच्चों नेक्स्ट यू एम पी आता है, और अगर हम इसमें टी आर ऐड कर देते हैं बच्चों क्या बनता है ये हमारा टी आर यू एम पी ट्रम्प। तो बच्चों अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।